सूजी के गुलाब जामुन। ये 2 कप दूध लिए, ये वाले 2 कप दूध और 1 कप सूजी। थोड़ा सा घी डाल के 1 चम्मच उसके अंदर ये दूध को उबाला दिया। फुल क्रीमी दूध है ये, इसको उबाला देंगे। अब थोड़ी थोड़ी करके इसमें हम लोग सूजी ऐड करेंगे और साथ साथ चम्मच चलाते जाएंगे। देखिए इसका एक दूध तैयार हो गया। 1 मिनट भी नहीं लगा तकरीबन इसे गाढ़ा होने में। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे और दूसरे चूल्हे पे हम बनाएंगे शीरा इसके लिए। लीजिए, और 2 कप हमने लिया था दूध। अब इसमें 2 कप पानी और 2 कप यही वाले चीनी, ठीक है। ये हमने बनानी है इसकी चाशनी। इसमें ऐड करके अब इसको हम हल्की फ्लेम पे खूब भूनने देंगे। देखिए चाशनी बन गई है। हमने इसमें डालनी है 1 इलायची। इसमें तार नहीं बनानी, बस ये कि चीनी जब मेल्ट हो जाएगी तो बस इस तरह की हमें चाहिए कि तार ना बंधे। इसमें इसकी चाशनी इससे तैयार हो गई है। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच लेमन जूस, ये जमेगी नहीं। इसे डाल के साइड पर रख देते हैं ढककर। ये डो जो हमने बना कर रखा था ढक के, ये थोड़ा ठंडा हो गया। इसको इतना ज़्यादा ठंडा नहीं करना कि ये जम जाए, वरना इसकी बिल्कुल भी गुलाब जामुन नहीं बनेगी और ये खुश्क हो जाएगा। इसको अच्छी तरह हमने हाथ के साथ मैश कर देना है बहुत अच्छे तरीके से। बिल्कुल सॉफ्ट सा हमने इसका एक डो बनाना है। तकरीबन आधा चम्मच हमने इसमें डालना है इलायची पाउडर, इससे इसमें बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा। 1/4 चम्मच हमने इसमें डालना है बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा अगर डालेंगे तो 1 चम्मच 1 चुटकी के बराबर डालेंगे। अगर बेकिंग पाउडर डालेंगे तो वो हम डालेंगे 1/4 चम्मच। हम बेकिंग पाउडर डाल रहे हैं 1/4 चम्मच, इससे ज़्यादा नहीं डालना, वरना ये गुलाब जामुन भून सकते हैं। बॉयल करते हैं, फ्राई करते हैं। 1 चम्मच हम इसमें घी और ऐड कर रहे हैं। 1 चम्मच घी हमने पहले ऐड किया था दूध के अंदर, और 1 चम्मच घी हम अब दोबारा ऐड कर रहे हैं। और इसको हम अब अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। इसको ठंडा नहीं होने देना, जल्दी जल्दी मैश करना, ठीक है। देखिए मैंने इसे इतना मैश किया है कि बहुत अच्छी सी नरम सी फॉर्म में आ गया कि अगर हम इसके गुलाब जामुन बनाएं तो वो बहुत इजीली बन जाएंगे, ठीक है। इस तरह की फॉर्म में आना चाहिए। अच्छी तरह हमें इसे मैश करना है, इतना ज़्यादा अच्छी तरह हमें इसे मैश करना है, इतना ज़्यादा मैश करना है कि वो सब चीज़ें मिक्स भी हो जाए और ये अच्छे फॉर्म में आ जाए। ये देखिए इतनी ज़बरदस्त सी बनी है। अब हम इसके थोड़ा थोड़ा हाथ पे घी लगा के इसके हम ज़रा ठीक है, एक पैन में हमने घी डालकर उसे गर्म होने के लिए रख दिया है। इतना हम अपने सारे गुलाब जामुन बना लेते हैं, इतना ही घी गर्म होता है। ये देखिए गुलाब जामुन बन के तैयार हो चुके हैं। चाहे आप इन्हें ओवल की शक्ल दे लें, चाहे आप इनको गोल गोल बना लें। देखिए कितने ज़बरदस्त तैयार हो गए हैं। अब हमने घी
जो हमने चाशनी बनाई थी ये भी थोड़ी ठंडी हो गई है, इसमें डालना है। बहुत तेज़ गरम को गुलाब जामुनों को बहुत तेज़ गरम चाशनी में नहीं डालना, वरना ये फ़ौरन फट सकते हैं। थोड़ी चाशनी भी जब थोड़ी ठंडी हो जाए और गुलाब जामुन भी थोड़े ठंडे हो जाए तब हमने इसको इसमें डाल देना है। कि थोड़े हल्के से ठंडे हो गए इसमें डाल देना है। 2 घंटे के लिए इनको डिप करके रखना है। 2 घंटे बाद फिर इनको निकाल के आप सर्व कर सकते हैं। 2 घंटे छोड़ने के बाद आप इसको निकाल के 7 दिन के लिए सेव कर सकते हैं।